हेलो दोस्तों, एलएम ठाकुर टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि अपने वीडियो में आप किसी भी जगह पे से नो कॉपीराइट साउंड को डाउनलोड करते हैं और अपने वीडियो में यूज़ करते हैं तो तुरंत कॉपीराइट नहीं मिलता है। थोड़े दिनों के बाद अपने वीडियो पे कॉपीराइट आ जाता है। आज हम आपको फ्री में नो कॉपीराइट साउंड अभी अपने वीडियो पे कॉपीराइट नहीं आएगा ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं। तो हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को एक बार जरूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लॉन्ग प्रेस करें क्योंकि आने वाला हमारा न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। चलो बढ़ते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, हमें क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। अब हमें सर्च बार में यहाँ पे सर्च करना है www.youtube.com। अब हम सर्च कर लेते हैं। हमें जो यहाँ से डायरेक्ट सर्च नहीं करना है, हमें लिख के सर्च करना है। अब हमें दोस्तों इसको डेस्कटॉप साइट के ओपन करना है। डेस्कटॉप साइट पे ओपन करोगे तो यहाँ 3 डॉट है दिए गए हैं, वहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद मैं जो डेस्कटॉप साइज लिखा हुआ है वहाँ पे कोने में चौरस दिए गए उसमें क्लिक कर देना है। उसके बाद वो डेस्कटॉप साइट पे ओपन हो जाएगा। अब हमें ये सर्च बार में फिर से लिखना है studio.youtube.com लिख के सर्च करना पड़ेगा। जैसे सर्च करोगे तो इस तरह पर इंटरफेस आएगा। तो आपको स्टूडियो लाइब्रेरी को ओपन करना है। स्टूडियो लाइब्रेरी यहाँ पे नीचे के साइड है, जो लाल पूरा मैंने मारा है वहाँ पे है। तो इस पर क्लिक करना सबसे नीचे वाले पे। जैसे आप सर्च करोगे तो यूट्यूब लाइब्रेरी यहाँ से ओपन हो जाएगी। ये यूट्यूब लाइब्रेरी ओपन हो गई है। यहाँ से आप किसी भी तरह का अपना मनपसंद साउंड को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ से किसी भी तरह का कॉपीराइट नहीं आता है। मैं आपको अलग करके दिखाता हूँ। जैसे आप फॉलो करोगे तो वो बजना लगेगा। अब इसी तरह किसी भी गीत को प्ले कर सकते हो।
चुन लिए। आप यहाँ से जनरल, मूड, आर्टिस्ट किसी भी को डाउनलोड कर सकते हो और आपके मूड के अनुसार नए साउंड को सर्च करना चाहते हो तो यहाँ आपको सर्च फिल्टर लिखा हुआ रहा, वहाँ आपको सर्च करना पड़ेगा। तो आपके मूड के अनुसार आप वहाँ से सर्च करके उसको डाउनलोड कर सकते हो। आपको लास्ट में डाउनलोड एडिट लिखा हो, उसके नीचे जो लिखा हुआ वहाँ से डाउनलोड बटन ओपन होगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और किसी भी जगह पे आप आसान तरीके से यूज़ कर सकते हो। अब हम बैक करते हैं। आप यहाँ से किसी भी साउंड को दे सकते हो और इस पर किसी भी तरह का कॉपीराइट नहीं आएगा।